Hello everyone, this is Sujit Kumar Jha and you are watching Erodo School of Physics. In this video, I am going to discuss about 5 important questions that already asked in JEE Main 2019 and related to collision. Okay, and this all type of question related to amount of heat loss during collision and during collision how velocity of colliding object change. Okay, so start from first question, but first of all try to understand this all type of question related with a particular concept, that is amount of heat loss during collision, and there is a trick which can help you to solve these type of question. So first of all I discuss about that trick and then further we move and solve problem related to collision. Okay. Suppose that there are two blocks A and B. A is moving with velocity u1 and B is moving with velocity u2. Mass of A is m1, mass of B is m2. Okay. Suppose that u1 is greater than u2, it means after some time A collides with B because A, which is backward to the B, has larger velocity, so during motion block A going to collide with B. This type of collision may be elastic, may be inelastic, perfectly elastic, perfectly inelastic, anything. But amount of heat loss, if suppose that coefficient of distribution between the collision is E, then amount of heat loss you can find out by very easy method, that is amount of heat loss will be equals to half mu into u1 minus u2 to the power 2. This is relative velocity, u1 minus u2 is the relative velocity, into 1 minus e squared, e is coefficient of restitution. Okay, coefficient of restitution. And what is mu? Mu is reduced mass. Here m1 and m2, there are two blocks. So reduced mass is equals to m1 m2 by m1 plus m2. This is reduced mass. This is called reduced mass. Okay. This is a formula which help you to solve the all type of question which is asked in JEE Main 2019-2018 and many more questions related to this formula already asked in JEE Main. Any year which held in past year 2018-17 and okay. So suppose that if E is equals to 1, then that type of collision is said to be perfectly elastic. Perfectly elastic. If E equals to 1, then collision is said to be perfectly elastic. And in case of perfectly elastic collision, there is no amount of heat loss. So if you put the value of E equal to 1 in this equation and you get heat loss will be equals to 0. Okay. This is the first case. And in second case, if E equals to 0, it means collision is perfectly inelastic. Means two ball moving together, moving with different velocity, collide with each other and then stick with each other, move with same velocity. This type of collision is said to be perfectly elastic, inelastic, and in case of perfectly inelastic, the amount of heat loss will be maximum. It means during collision, maximum heat loss will be possible. And that amount of heat loss is equals to half mu into u1 minus u2 to the power 2. Okay. This is the value of heat loss in case of perfectly elastic or inelastic collision. So start with first problem related to this type of concept after JEE Main 2019. Okay.
क्वेश्चन एक, थ्री ब्लॉक ए बी एंड सी आर लाइंग ऑन स्मूथ हॉरिजॉन्टल सरफेस एज शोन इन द फिगर. ए एंड बी हैव इक्वल मासेस m, while c has mass capital m. Block A is given a button has speed v towards b, due to which it collide with b perfectly inelastic. Means A and B collide with perfectly inelastic collision, maximum heat will be lost. Okay, maximum amount of heat loss possible. The combined mass collide with c, also perfectly inelastic, and in this collision 5 by 6 part of initial kinetic energy lost in whole process. 5/6 of initial kinetic energy means if initial kinetic energy k, then 5/6 part of initial kinetic energy loss in terms of heat loss. Okay, first of all draw diagram of this question. This is block A, block B and block C. Okay, and in question A and B are of equal mass, but C has different mass, that is capital M, and you have to calculate ratio of capital M to a small m. ठीक है, ये आपको निकालना है. Okay, first of all, if A is moving with B then and collide perfectly inelastically, then amount of heat loss will be equals to half mu into v square, v minus 0 to the power 2, that is v square, and half mu is half m into m by m plus m into v square, that is m by 4 into v square. This is amount of heat loss. Suppose that value is taken to be h1. Now, A and B combine together, means I stick together and further move and collide with C. Next diagram is A and B combined M plus M. It means A and B has mass 2M. Both are becomes a system. And further move collide with C of mass capital M. Okay. If A and B stick together, then their velocity becomes v by 2. How can you say that? Because linear momentum, initial linear momentum is mv, and final linear momentum after both blocks stick together is supposed to be v dash. It means final momentum is 2mv dash, and because there is no any external force act on the system of A and B, so you can say that linear momentum will be equal. And you get v dash equals to v by 2. V dash equals to v by 2. Okay. Now AB combined collide with C, and amount of heat loss supposed to be h2, and that will be equals to half mu. Mu means reduced mass into v by 2 to the power 2. V by 2 minus 0 to the power 2. Okay. Half m into capital M, half 2m into capital M by 2m plus capital M. Into v square by 4. This is the amount of heat loss during second collision. And if you cancel out 2 with 2, then m into v squared by 4 into 2m plus capital M. This is the amount of heat loss during second process. Combined h1 and h2 will be equals to 5/6 times of initial kinetic energy. It means m v squared by 4 plus mv squared by 4 into 2m plus capital M, that will be equal to 5/6 times of half mv squared. This is initial kinetic energy. If you cancel out mv squared by 4 from both sides, then you get 1 plus mv squared by 2m plus capital M, that is equal to
5 by 3. Okay, 4 will be cancelled out from both sides, mv square will be cancelled out from both sides, and you get this result here, m into capital M, capital M into v square, here only capital M is remains. Okay, now if you solve further this equation, then that will be equals to 2 by 3, and 3m, 3 into capital M equals to 4 into a small m plus 2 into capital M. It means capital M by small m is equals to 4. This is the final answer to this problem. तो इस तरह के क्वेश्चन को आप इस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं. That type of question solve with this AG method. Okay. और इसी तरह के इसी कॉन्सेप्ट पे कुछ और भी क्वेश्चन हम लोग कर लेते हैं. 5 क्वेश्चन हम लोग करना है इस वीडियो में. ये पहला क्वेश्चन था. सेकेंड क्वेश्चन पे चलते हैं. देखिए सेकेंड क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है. क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 2. क्वेश्चन नंबर 2 में देखिए क्या कहा जा रहा है. सबसे पहले मैं बोर्ड को ये कर देता हूं, इसके बाद हम लोग फर्दर आगे मूव करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे. जो आपको मेथड बताया गया है एक आसान मेथड है. इस मेथड से यदि आप क्वेश्चन को बनाते हैं तो बहुत आसानी से आप क्वेश्चन को सॉल्व कर पाइएगा. कॉलिजन कोई भी हो, इलास्टिक हो, इन इलास्टिक हो, ई का वैल्यू दिया हो, अमाउंट ऑफ हीट लॉस आप इस मेथड से निकाल सकते हैं. क्या है इक्वेशन फिर से एक बार मैं आपको रिकॉल कर देता हूं. ये जो इक्वेशन है हीट लॉस का, ये है हाफ म्यू इंटू यू वन माइनस यू टू का होल स्क्वायर वन माइनस ई स्क्वायर. ए और बी ये यू वन से जा रहा है, ये यू टू से जा रहा है. ये यू वन माइनस यू टू इसका रिलेटिव वेलोसिटी है और ये अमाउंट ऑफ हीट लॉस होता है कॉलिजन के दरमियान. चलिए सेकेंड क्वेश्चन पे चलते हैं. सेकेंड क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है देखिएगा. अ पीस ऑफ वुड ऑफ मास 0.03 केजी इज ड्रॉप्ड फ्रॉम द टॉप ऑफ 100 मीटर हाइट बिल्डिंग एट द सेम टाइम अ बुलेट ऑफ मास 0.02 केजी फायर्ड वर्टिकली अपवर्ड विथ वेलोसिटी 100 मीटर पर सेकेंड फ्रॉम ग्राउंड द बुलेट गेट एम्बेडेड इन द वुड. Then the maximum height to which the combined system reaches above the top of the building before falling below it. देखिए क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है कि एक टावर है जिस पर से एक लकड़ी को टुकड़े को गिरा दिया गया और एक बुलेट को फायर किया गया. ये 100 मीटर पर सेकंड से इसको फायर किया गया है ऊपर के डायरेक्शन में और इसको 0 मीटर पर सेकंड से गिराया गया. इस पे भी ग्रेविटी जी लगेगा, इस पे भी ग्रेविटी जी लगेगा, तो रिलेटिव एक्सेलरेशन ए रिलेटिव जो हो जाएगा इसका जीरो हो जाएगा और यू रिलेटिव इक्वल टू 100 मीटर पर सेकंड आएगा और वी रिलेटिव भी यही आएगा क्योंकि ए रिलेटिव तो है नहीं. ठीक है समझ गए. और इसके बीच का जो हाइट है ये 100 मीटर दिया हुआ है. इसका मतलब है ये कहीं पे यहां पे टकरा के इसके अंदर इम्बेड हो जाएगा, कुछ ऐसा हो गया. ठीक है ये कितने दूरी पे ऐसा होगा तो एक सेकेंड में ये कोलाइड करेगा. टाइम जो ड्यूरेशन होगा वन सेकेंड होगा क्योंकि रिलेटिव वेलोसिटी इनटू टाइम, यहां पे एक्सेलरेशन तो है नहीं तो एफ इक्वल्स टू जो हो जाएगा यू रिलेटिव इनटू टाइम हो जाएगा और एफ का वैल्यू 100 यू टू टाइम का वैल्यू आ जाएगा वन सेकेंड. एक सेकेंड में ये 5 मीटर नीचे आएगा और ये कितना ऊपर चला जाएगा, ये 5 मीटर नीचे आएगा, ये 95 मीटर ऊपर जाएगा, 95 मीटर ऊपर जाएगा ये बुलेट और ये 5 मीटर नीचे आएगा यहां से यहां तक 95 ऊपर से. तो इसका जो वेलोसिटी होगा ये 10 मीटर पर सेकेंड नीचे हो जाएगा और इसका बुलेट का जो वेलोसिटी है ये कितने के बराबर हो जाएगा, ये हो जाएगा 10 मीटर पर सेकेंड, ये 90 मीटर पर सेकेंड के बराबर हो जाएगा. 90 मीटर पर सेकेंड के बराबर एक सेकेंड में 100 माइनस जीटी
10 into 1, that is 90 meter per second. ये bullet का speed हो गया, और ये 10 meter per second लकड़ी के टुकड़े का speed हो जाएगा, कुछ ऐसा होगा. अब ये कहा जा रहा है ये further कितना ऊपर जाएगा, तो देखिए ये गया, ये जब टकराया है तो 90 मीटर पर सेकंड से टकराया है, और ये 10 मीटर पर सेकंड से टकराया है, एंड बोथ आर इन अपोजिट डायरेक्शन. सो यू कैन से दैट आफ्टर कॉलिजन क्या हो जाएगा, वेलोसिटी ऊपर के डायरेक्शन का वेलोसिटी हो जाएगा. तो इनिशियल मोमेंटम क्या था, इनिशियल मोमेंटम यदि आप इसके वेलोसिटी को ऊपर मानते हैं तो ये 90 इंटू मास ऑफ बुलेट माइनस 10 इंटू मास ऑफ वुड, ये हो गया. ठीक है, तो मास ऑफ बुलेट और मास ऑफ वुड दिया हुआ है. लकड़ी के टुकड़े का मास है 0.03 केजी. ठीक है, तो 90 इंटू मास ऑफ बुलेट है 0.02 माइनस 10 इंटू 0.03, ऐसा कुछ आएगा. अब यदि इसको कैलकुलेट करें तो ये कितने के बराबर आ जाएगा, देखिए ये आ जाएगा, ये आ जाएगा 1.8 केजी मीटर पर सेकेंड. ठीक है, ऐसा कुछ आएगा, और ये आ जाएगा 0.3, तो ये आ गया 1.5 केजी मीटर पर सेकेंड. ये आ गया मोमेंटम. ठीक है, इनिशियल मोमेंटम और फाइनल मोमेंटम भी यही आना चाहिए, और फाइनल मोमेंटम तो ये दोनों कंबाइंड हो गया तो 0.005 मास आ गया इनटू वेलोसिटी हो गया, ये ऊपर का वेलोसिटी आ गया. इसको यदि इक्वेट करें 1.5 से 0.05 इनटू वी करें तो वी का वैल्यू आ गया 30 मीटर पर सेकेंड से आप यदि किसी चीज को फेंकिएगा तो ये 3 सेकेंड तक ऊपर जाएगा. ठीक है, और इसका जो एच हो जाएगा वो आप कैसे निकाल सकते हैं, यू स्क्वायर बाई 2g करते हैं, u² / 2g, तो u स्क्वायर 900/20 दैट इज इक्वल टू 45 मीटर. तो 45 मीटर यहां से ये 45 मीटर जाएगा. ठीक है, तो यहां से कितना चल जाएगा 40 मीटर, दैट इज द आंसर. ठीक है, तो हाइट जो दोनों कंबाइंड रीच करेगा वो 40 मीटर हो जाएगा, यही इस क्वेश्चन का आंसर होगा. यहां से 45 जाएगा तो यहां से आप क्लिफ से कितना देखेगा 40 मीटर ये मूव करेगा. ये क्वेश्चन नंबर 2 था. क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं. ओके, चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं जो कि 2019 में पूछा गया क्वेश्चन है. और इस क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है जेईई मेन के इस क्वेश्चन में, अ सिंपल पेंडुलम मेड ऑफ ए स्ट्रिंग ऑफ लेंथ एल एंड अ बॉब ऑफ मास स्मॉल एम इज रिलीज फ्रॉम अ स्मॉल एंगल थीटा नॉट. It strike a block of mass capital M kept on horizontal surface at its lowest point of oscillation. Elastically, it bounces back and goes up to an angle theta 1. Then M is given by capital M का value calculate करना है. ठीक है, और simple pendulum का जो mass है वो small m है, और ये elastically collide करता है और theta 1 angle पर जाता है. Question को समझिएगा पहले. जैसे मान लीजिए ये एक पेंडुलम है यहाँ पे, और यहीं पे एक ब्लॉक रखा हुआ है. ठीक है, एक ब्लॉक को रख दिया है, ये कैपिटल एम मास का ब्लॉक है, ये स्मॉल एम का एम मास है. इसको क्या किया जा रहा है, यहां से छोड़ा जा रहा है स्मॉल एम मास को. ठीक है, तो ये कितना नीचे आ रहा है, देखिए ये एल है, ये थीटा नॉट है, तो ये कितना नीचे आएगा, ये आ जाएगा एल इंटू 1 - cos θ0, इतना नीचे आ जाएगा. इसका मतलब है यहां पर टकराने से पहले जो इसका स्पीड होगा u मान लेते हैं, इस बॉल का स्पीड टकराने से पहले यदि u मान लेते हैं तो u का वैल्यू कितने का बराबर हो जाएगा, रूट अंडर 2g l इनटू 1 - cos θ. v का वैल्यू यहां पे वेलोसिटी 0 था. ठीक है, तो यहां पे हो गया, यहां पर फाइनल वेलोसिटी, ये इनिशियल वेलोसिटी, u इसका फाइनल वेलोसिटी एक तरीके से. तो ये जो है ये रूट अंडर 2g l इनटू 1 - cos θ नॉट के बराबर हो जाएगा, यहाँ पे cos थीटा नॉट कर दे, इसे ही टकराएगा. 1 - cos θ0 को आप 2 sin²θ0 लिख सकते हैं. तो u का वैल्यू हो गया रूट अंडर 2gl इंटू 2 sin²θ0/2, ये आ जाएगा.
ठीक है, तो ये 2 साइन थीटा नॉट बाई 2 इंटू जी एल भी लिख सकते हैं इसको, ये u हो गया, ठीक है। और टकराने के बाद ये पे थीटा वन हाइट तक जाता है, बाउंस बैक करता है और थीटा वन हाइट तक जाता है, ठीक है। तो मान लेते हैं बाउंस बैक को v वेलोसिटी से किया होगा, तो v का वैल्यू हो जाएगा 2 साइन थीटा 1 बाई 2 रूट अंडर जी एल, ठीक इसी तरीके से, क्योंकि ये थीटा 1 तक गया है, तो v का वैल्यू यदि ये होगा तभी थीटा 1 तक ये जाएगा, ओके। तो कुछ ऐसा यहां पर ऐसा कुछ होगा, आपको इस कैपिटल M का वैल्यू बताना है, ठीक है। ये जो एंगल है ये बहुत छोटा एंगल है, ये जो एंगल है थीटा 1 और थीटा 0 ये बहुत छोटा एंगल है, तो आप साइन थीटा 0 को थीटा 0 लिख सकते हैं, साइन थीटा 0 बाई 2 को थीटा 0 बाई 2 लिख सकते हैं, तो ये थीटा 0 बाई 2 हो गया, 2 2 कैंसिल हो जाएगा, तो ये एक तरीके से आ जाएगा थीटा 0 इंटू रूट अंडर जी एल, और ये आ जाएगा थीटा 1 रूट अंडर जी एल के बराबर, ये आ गया यू और वी, ठीक है। कुछ ऐसा होगा, अब यहाँ पे यदि लीनियर मोमेंटम को कंजर्व किया जाए, तो ये इनिशियली एम यू और फाइनल मोमेंटम इसका मान लेते हैं वेलोसिटी वी वन हो गया टकराने के बाद, तो इसका वेलोसिटी वी वन इसका इस तरफ, तो ये हो जाएगा कैपिटल एम वी वन माइनस स्मॉल एम वी, ये हो गया इनिशियल मोमेंटम और ये हो गया इसका फाइनल मोमेंटम। यहाँ पे एक और काम करना है हम लोगों को, कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन का फॉर्मूला यूज कर लेना है। देखिए यहाँ पे वेलोसिटी ऑफ अप्रोच जो है वो u के बराबर है और वेलोसिटी ऑफ सेपरेशन v1 प्लस v के बराबर है, ठीक है। वेलोसिटी ऑफ अप्रोच किसके बराबर है, u के बराबर, ठीक है, और वेलोसिटी ऑफ सेपरेशन किसके बराबर है, v1 प्लस v के बराबर है। तो ये दोनों बराबर होगा क्योंकि इलास्टिक कोलिजन हो रहा है, e का वैल्यू 1 के बराबर हो रहा है। तो यहां से आप v1 के जगह पे आप पुट कर सकते हैं v माइनस u माइनस v, v1 के जगह पे आप इसको इस तरफ लेके आ जाइए, इसको यदि इस तरफ लेके आ जाएगा तो ये आ जाएगा एम यू प्लस वी, और ये कैपिटल एम ये आ जाएगा यू माइनस वी। यहां से कैपिटल एम का वैल्यू आपको मिल गया, कैपिटल एम का वैल्यू मिल गया स्मॉल एम यू प्लस वी बाई यू माइनस वी, ये कैपिटल एम का वैल्यू मिल गया आपको, बस पुट कर देना है रूट अंडर जी एल, ऊपर नीचे कैंसिल आउट हो जाएगा कट करके, और आपको फाइनल रिजल्ट मिल जाएगा थीटा वन और थीटा थीटा नॉट और थीटा वन के टर्म में। देखिएगा एम यू प्लस वी यदि किया जाए, यू प्लस वी यदि किया जाए तो रूट अंडर डी एल तो कटना है, तो थीटा नॉट प्लस थीटा वन आएगा, और यू माइनस वी किया जाए तो थीटा नॉट माइनस थीटा वन आएगा, और इस तरीके से ये क्वेश्चन सॉल्व हो गया, ठीक है। तो ये क्वेश्चन था, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। जेई में 2019 में पूछा जाने वाला एक क्वेश्चन, जो कि अल्फा पार्टिकल एक न्यूक्लियस पे जाके टकरा रहा है और अपना 64% एनर्जी खो दे रहा है, 64% एनर्जी अपना ट्रांसफर कर दे रहा है सामने वाले न्यूक्लियस पे। इस कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन को कैसे बनाया गया, ठीक वैसे ही जैसे कॉलिजन के क्वेश्चन को बनाया जाता है वैसे ही क्वेश्चन को भी बनाया जाएगा, देखिए कैसे बनाया जाता है। इस क्वेश्चन में कहा क्या जा रहा है, एन अल्फा पार्टिकल ऑफ मास स्मॉल एम सफर वन डायमेंशनल इलास्टिक कोलिजन, मतलब हेड ऑन इलास्टिक कोलिजन हो रहा है यहां पे विद अ न्यूक्लियस एट रेस्ट ऑफ अननोन मास, इसका मास पता नहीं है, ये न्यूक्लियस का मास क्या है। इट इज स्कैटर्ड डायरेक्टली बैकवर्ड लूजिंग 64% ऑफ इट्स काइनेटिक इनिशियल काइनेटिक एनर्जी, द मास ऑफ द न्यूक्लियस इज। तो देखिए इस क्वेश्चन में क्या होगा कि एक जैसे ये पार्टिकल है, ये मान लेते हैं कि ये एक अल्फा पार्टिकल है, अल्फा पार्टिकल है और इसका मास m है, जैसा कि क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि अल्फा पार्टिकल का मास m लेना है, और ये एक न्यूक्लियस है जिसका मास हम लोग कैपिटल m लेकर के चलते हैं, और ये मान लेते हैं कि एक स्पीड u से जा रहा है और ये अपना 64% एनर्जी लॉस कर देता है, ठीक है। अब ये m मास का पार्टिकल इधर v वेलोसिटी से आ जाता है, इस कैपिटल m मास पार्टिकल को v1 वेलोसिटी मिल जाता है, मान लेते हैं सब 64% एनर्जी अपना ये खो दिया है, इसका मतलब है हाफ mu स्क्वायर इसका इनिशियल काइनेटिक एनर्जी है और फाइनल काइनेटिक एनर्जी जो है ये हाफ mv स्क्वायर है, और फाइनल काइनेटिक एनर्जी जो है इनिशियल काइनेटिक एनर्जी का मात्र 36% है, क्योंकि 64% तो वो न्यूक्लियस को दे दिया, इसके पास बचा कितना 36%, ठीक है।
तो यदि यहां पे हम लोग कैलकुलेट करें फाइनल काइनेटिक एनर्जी जो है इनिशियल काइनेटिक एनर्जी का 36% है, तो 36/100 ये हो गया 36% इनटू हाफ एम यू स्क्वायर, दैट विल बी इक्वल टू हाफ एम वी स्क्वायर। हाफ एम कट गया, ठीक है, यू बाय वी का वैल्यू आ गया 10/6, ठीक है, 10/6 वैल्यू आ गया। तो कुछ ऐसा है यू इक्वल टू, यदि 10 km/s कहते हैं तो वी इक्वल टू 6 km/s होगा। के कोई कांस्टेंट है, इसको यदि आप कंफ्यूज हो सकते हैं तो सी लिख देते हैं, सी में भी आप कंफ्यूज हो सकते हैं कि सेंटीमीटर पर सेकेंड है वो किलोमीटर पर सेकेंड है, तो इसको ना टी लिख देते हैं कुछ देर के लिए, ये आपके मैं समझने के लिए लिख दे रहा हूं। 10t हो गया इनिशियल काइनेटिक इनिशियल वेलोसिटी और फाइनल वेलोसिटी हो गया 6 km/s, ये हो गया। और कोलिजन जो है परफेक्टली इलास्टिक है, मतलब ई का वैल्यू 1 है, वेलोसिटी ऑफ अप्रोच यू और वेलोसिटी ऑफ सेपरेशन v1 - v ये दोनों का जो वैल्यू होगा ये बराबर होगा, v1 + v हो जाएगा क्योंकि अपोजिट डायरेक्शन में चल रहे हैं, तो v1 + v ये बराबर हो जाएगा, ठीक है। कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम यदि लगा है तो इनिशियल मोमेंटम mu और फाइनल मोमेंटम हो गया mv1 - mv, ठीक है, कुछ ऐसा हो जाएगा। इसको आप इस तरफ ले आए तो m कॉमन आ जाएगा, u - u + v आ जाएगा ना ये, और ये आ जाएगा mv1, तो v1 को हम लोग क्या लिख सकते हैं, u - v लिख सकते हैं v1 को हम लोग लिख सकते हैं u - v। तो कैपिटल m का पता चल गया। अभी कुछ देर पहले हम लोगों ने पेंडुलम वाला जो क्वेश्चन बनाया था वो भी इसी कॉन्सेप्ट बेस्ड था, ऐसा ही कुछ इक्वेशन आया था ना, तो यहां पे कैपिटल m का वैल्यू आपको मिल जाएगा m (u+v)/u - v करके मिल जाएगा। मास का वैल्यू m के टर्म में लिखना है, ये आ जाएगा 16t और यहां पे आ जाएगा u - v कीजिएगा तो 4t, इसका मतलब है 4m इज द फाइनल आंसर। इस तरीके से ये क्वेश्चन बन गया, 4 गुना अल्फा पार्टिकल का 4 गुना जो होगा वो न्यूक्लियस का मास होगा, ठीक है। तो ये एक क्वेश्चन था, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन में हम लोग चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन इसका सॉल्व कर लेते हैं। तो देखिए एक और क्वेश्चन कर लेते हैं, ये भी 2019 जेईई मेन में पूछा हुआ क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है, अ बॉडी ऑफ मास 2 kg मेक्स एन इलास्टिक कोलिजन विद अ सेकेंड बॉडी एट रेस्ट एंड कंटिन्यूस टू मूव इन द ओरिजिनल डायरेक्शन बट विथ 1/4 ऑफ इट्स ओरिजिनल स्पीड, व्हाट इज द मास ऑफ द सेकेंड बॉडी, ठीक है। इसमें कहा जा रहा है कि एक बॉडी है जिसका कि मास 2 kg है, इलास्टिक कॉलिजन करता है एक दूसरे बॉडी से जो कि रेस्ट में है और कंटिन्यूअस मूव करता रहता है वो ओरिजिनल डायरेक्शन में विथ 1/4 ऑफ इट्स ओरिजिनल स्पीड। जैसे ये मान के चलिए ये एक 2 kg का बॉडी है, ये एक m kg का बॉडी है, ये यू स्पीड से जा रहा था, ठीक है, टक्कर हुआ, इसके बाद इस 2 kg का बॉडी का स्पीड u/4 हो जाता है और ये m kg का बॉडी अपना मूव करता रहेगा, ठीक है। और इस क्वेश्चन में जो कह रहे हैं कि कॉलिजन जो है परफेक्टली इलास्टिक कॉलिजन है, ठीक है, तो अब इसमें मास बताना है सेकेंड बॉडी का, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चन में क्या करना है, इसमें इलास्टिक कॉलिजन होना है e = 1 होना है, तो वेलोसिटी ऑफ अप्रोच u है और वेलोसिटी ऑफ सेपरेशन कितने के बराबर है, v - u/4 के बराबर है, इसका मतलब v जो है ये 5u/4 हो जाएगा, ठीक है। v का वैल्यू कितने के बराबर हो जाएगा, 5u/4, ठीक है, ये फर्स्ट इक्वेशन आ गया। यदि अब कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम यदि लगाइएगा तो इसका मोमेंटम क्या हो गया 2u, ये इनिशियल मोमेंटम हो गया और फाइनल मोमेंटम क्या हो गया, ये 2u/4 + mv, ये दोनों बराबर होगा बिकॉज देयर इज नो एनी एक्सटर्नल फोर्स ऑन दिस सिस्टम। ये ब्लॉक ये बॉल इस पे फोर्स लगा है, ये इस पे लगा है, यदि आप इसको एक सिस्टम मानते हैं तो इस पे बाहर से कोई फोर्स नहीं लग रहा है तो मोमेंटम कंजर्व रहेगा। 2u = u/2 + mv, ठीक है, तो ये इस तरफ आ गया तो ये आ गया 3u/2,
that is equals to m into v and v equals to 5 u by 4. तो यहां से आपको u कैंसिल आउट हो जाएगा, ये 2 से कैंसिल आउट हो जाएगा, ये 6 by 5 आ जाएगा, m का वैल्यू आ जाएगा 6 by 5, it means 1.2 kg का ये सेकेंड जो ऑब्जेक्ट होगा ये 1.2 kg का होगा. इस तरीके से ये क्वेश्चन बन गया. ठीक है, चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन में देख रहे हैं ना, एक ही तरह का क्वेश्चन बार बार पूछा जा रहा है जेई मेन में. ठीक है, मैंने उसी प्रॉब्लम को डिस्कस किया है जिसमें सेकेंड ऑब्जेक्ट का मास कैलकुलेट करना है, और ऐसा ही क्वेश्चन पिछले 3 क्वेश्चन आप देख लें तो सेम तरह का क्वेश्चन पूछा गया है. ठीक है.